ठीक है। A particle P is formed due to a completely inelastic collision of particles x and y having de Broglie wavelengths lambda x and lambda y respectively. तो completely inelastic collision है मतलब चिपक गए वो लोग, यानी टकराने के बाद सिर्फ एक ही पार्टिकल है. If x and y were moving in opposite direction then de Broglie wavelength of P will be. ठीक है, तो x इस तरफ मूव कर रहा है मान लो, y इस तरफ मूव कर रहा है. ठीक है, ये दोनों कंबाइन होके आपको क्या दिए, कंबाइन होके आपको दिया ये P. ठीक है, P किस तरफ मूव कर रहा है नहीं पता, कहीं भी मान लो, है ना, या तो इस तरफ या तो इस तरफ. मैं इस तरफ मान रहा हूँ, आपको इस तरफ मानना तो मानो, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता. ठीक है, तो यहाँ से अगर मोमेंटम का इक्वेशन लिखेंगे तो मोमेंटम ऑफ एक्स माइनस मोमेंटम ऑफ वाई इक्वल टू मोमेंटम ऑफ पी होना चाहिए. ठीक है, तो मोमेंटम ऑफ एक्स माइनस मोमेंटम ऑफ वाई इक्वल टू, ठीक है, या चलो पहले आपका वेक्टर इक्वेशन लिखे. वेक्टर इक्वेशन के हिसाब से मोमेंटम ऑफ एक्स प्लस मोमेंटम ऑफ वाई इक्वल टू मोमेंटम ऑफ पी होना चाहिए. ठीक है, आप सबका वैल्यूज पुट करेंगे. मोमेंटम ऑफ एक्स क्या हो जाएगा आपका, मैग्नीट्यूड हो जाएगा h बाय लैम्डा ऑफ एक्स, लेकिन पॉजिटिव के साथ. मोमेंटम ऑफ वाई क्या हो जाएगा, h बाय लैम्डा ऑफ वाई, लेकिन नेगेटिव के साथ. और मोमेंटम ऑफ पी क्या हो जाएगा आपका, h बाय मोमेंटम ऑफ पी. ठीक है, सॉरी लैम्डा ऑफ पी, है ना. तो यहाँ से 1 बाय लैम्डा ऑफ पी आपका हो जाएगा लैम्डा ऑफ एक्स माइनस लैम्डा ऑफ वाई. तो यहाँ से लैम्डा ऑफ पी आपका हो जाएगा लैम्डा एक्स लैम्डा वाई डिवाइडेड बाय लैम्डा वाई माइनस लैम्डा एक्स. ठीक है, अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि ये हमेशा पॉजिटिव होगा, दिस इज ऑलवेज पॉजिटिव. ये प्रोडक्ट तो पॉजिटिव आएगा, लेकिन ये डिफरेंस जरूरी नहीं पॉजिटिव आए. ठीक है, तो इंश्योर कि हमेशा पॉजिटिव आए, क्योंकि हमें पता नहीं कि वाई बड़ा है कि एक्स बड़ा है, तो यहाँ मॉड ले लो एक. ठीक है, यहाँ पे अगर आप उल्टा मानते हैं, एक्स को ऐसा मानते, वाई को ऐसा मानते, तब यहाँ पे लैम्डा एक्स माइनस लैम्डा आता है ना. इन एनी केस आपको खाली बड़ा माइनस छोटा करना था यहाँ पे, तो इसलिए यह मॉड ले लो. ठीक है, तो आपका आंसर इतना होना चाहिए, ऑप्शन सी करेक्ट.